अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी बहनों और बेटियों। आज मैं आपको खांसी के लिए एक नुस्खा सा टोटका बताने लगी हूँ जो कि आपके लिए बहुत ही मुफीद है। अगर किसी को खांसी हो या कोई नाक ब्लॉक हो रही हो या आपको कोई दिल की तकलीफ़ हो किसी भी किस्म की, तो उसके लिए ये नुस्खा बहुत ही बेहतरीन है। और ये आपने इस तरह करना है कि ये है, देखिए ये लहसुन है ना, ये लहसुन है मेरे पास, इसकी तीन ही ये इसकी तीन तुरियाँ लेनी है। ये इनको तुरियाँ भी कहती हैं, जोई भी कहती हैं, या तीन ले लो या दो ले लो। ये देसी होनी चाहिए। हाँ, ये देखें ये सुरख सुरख है, ये देसी है। और ये फिर ये लेमन है मेरे पास एक, है ना, इसको मैंने आधा काट लिया। ये देखें आधा काट के फिर इसका मैंने जूस बना लिया। ये देखें इसके अंदर है जूस, ये देखें आधे का जूस है। और ये जो है ना ये अदरक का टुकड़ा है, ये वाला। ये इधर ये है, हाँ ये है, ये है ना, ये इसके पीछे गया हुआ है। ये देखें इतना सा आप टुकड़ा ले लें, 1 इंच का अदरक का, है ना, ताज़ा अदरक हो। तो ये इसको मैंने बारीक काट लिया है। और ये लहसुन की तुरियाँ हैं, ये 3 देखो, ये छील ली हैं। अब इसको मैंने इस तरह किया कि 2 कप, ये वाले 2 कप लेने हैं। 2 कप लेके ना तो आपने पानी के साथ लेके इसको पैन में डालना है। ये देखें ये मैंने बॉईल कर लिया। ये देखिए आप गैस ऑन करते हैं, बिस्मिल्लाह। ये देखें ये अब गैस ऑन की, ये मैंने उबाल लिया है। ये सिर्फ आपको बताने के लिए किया। ये इसको मैंने 15 मिनट पकाया है अच्छी तरह ना। जब पक जाए ना, देखना कि आपकी जो कलर आ गया, ये देखो कितना नाइस सा कलर आ गया। तो फिर मैंने इसको गैस को ऑफ कर दिया, बंद करके फिर इसके अंदर ये जो मैं ये जो है ना लेमन, ये मैं इधर रखने लगी हूँ। ये देखो ये मेरे पास ना गिलास है, इसके अंदर मैंने पानी ना पोनी की मदद से ना छान के डाल दिया है। अब ये जो लेमन है ना, ये मैं इसके अंदर डाल दूँगी। ये देखो इसको अगर आप खाली पेट पिए ना तो आपके लिए बहुत ही, आपका नाक भी खुल जाएगा, आपका गला भी ठीक हो जाएगा, खांसी भी ठीक हो जाएगी। अगर और कोई आंतड़ी ब्लॉक है वो भी खुल जाएगी। ये आपके लिए बहुत ही मुफीद है। ये दालचीनी का सच एक टुकड़ा भी डालना है, दालचीनी का एक टुकड़ा, वो मैं उधर भूल गई थी आपको बताना। अच्छा ये देखें ना इसके अंदर है, वो दालचीनी का टुकड़ा है, 3 जो लहसुन के हैं, 1 इंच वो अदरक का पीस है, और ये 2 गिलास पानी था। अब ये 1 कप ये इस तरह बन गया। ये माशाल्लाह बहुत ही मुफीद है, आपको बहुत जल्दी। ये खाली पेट लेना चाहिए सुबह को। अगर खाली पेट लेना, आधा भी कप ले लें तो कोई बात नहीं, आधा कप शाम को ले लें, आधा कप सुबह खाली पेट ले लें, शाम को सोते वक्त ले लें ये वाला। तो देखना आपको बहुत ही फ़ायदा होगा और आप इंशाल्लाह सेहतमंद तंदुरुस्त हो जाएंगे। ये मेरा जो है ना यह जो मैंने बनाया है ये टोटका, दिल के लिए या खांसी के लिए या कोई भी नाड़ी ब्लॉक हो उसके लिए, तो आप इस तरह करना। ये सारा क्रेडिट मेरी अपनी बेटी यास्मीन को जाता है, ये उसी का नाम करती हूँ। तो जो भी बहन भाई देखे ना मेरी रेसिपी को, अगर आप लाइक करें तो इसको सब्सक्राइब ना करना भूलें प्लीज़, दुआ में याद रखना। अच्छा, खुदा हाफिज़।